संध्या संध्या नमस्कार मी गौरी आपण मुंबईतील शिवाजी पार्क येथे राहुल गांधी यांची भारत जोडो न्याय यात्रेची सांगता सभा पार पडली या सांगता सभेमध्ये इंडिया आघाडीचे देशातील सर्व नेते उपस्थित होते या सभेमध्ये बोलताना शरद पवारांनी भाजपानं जनतेला दिलेल्या खोट्या आश्वासनांचा खरपूस समाचार घेतलाय पाहुयात देशवासी मजदूर बेरोज बेरोजगार नौजवानों को दिए थे महिलाओं को दिए थे दलितों को दिए थे आदिवासियों को दिए थे और हम देखते हैं कि इसमें जो कुछ कमिटमेंट की थी, थी इसमें कुछ भी उन लोगों ने हमने नहीं किया और इसलिए जो लोग वायदा करते हैं और पूरा करते नहीं, उनको दूर करने के लिए हम लोगों को मिलकर कदम उठाना होगा और ये मौका हम लोगों को अगले महीने में मिलेगा मैं इतना ही कहना चाहता हूँ ये और कोई आश्वासन आप आश्वास लोगों को देगी हम फिर से कुछ महीनों से हर दिन टेलीविज़न पर एक झूठी बात सुनते थे मोदी जी की गारंटी ये गारंटी चलने वाली गारंटी नहीं ये गारंटी में सिक्योरिटी नहीं है और इसलिए गलत गारंटी देकर गलत आश्वासन देकर उन्होंने एक हम लोगों को अलग रास्ते भर लेने की कोशिश की एक अच्छी बात होगी कि आज से और टेलीविजन पर गारंटी नहीं आएगी उसको रोकने का काम इलेक्शन कमीशन ने करने का तय किया इसलिए मैं उनको भी धन्यवाद देता हूँ मैं कोई ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूँ क्योंकि अन्य राज्यों से देश के अन्य हमारे साथी लोग यहाँ हैं हम और रा हाँ, हमेशा बोलते हैं मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि इसी शहर में बयालीस में महात्मा गांधी जी ने छोड़ो हिंदुस्तान का नारा दिया था छोड़ो हुक्म का नारा दिया था आज उसी शहर में हम लोगों ने यह तय करना चाहिए किस तरह वाजव फा वाजव से उनकी ये कजे के लिए अवसर चाहिए कि सब विन सर चाहता हूं आपसे जिज्ञासा देते चंद लाइव साठी प्रतिनिधी रोहित दवी मुंबई महाराष्ट्र तसेच पुणे जिल्ह्यातील महत्वाच्या बातम्या पाहण्यासाठी संध्यालय न्यूज चॅनलला YouTube वर करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा